आखिरकार मैं अपनी शेल से बाहर आ गया। हेलो ऑक्टोपस, तुम खेलना चाहते हो? सॉरी, मैं सुन नहीं पा रहा हूँ तुम लोगों को। क्या आप तो मुझे सुन सकते हो? Oops! तुम लोग भी दूसरों की तरह हो, चिल्लाते हो, हमेशा चिल्लाते रहते हो। इससे मेरा सर फट जाएगा। तुम क्यों नहीं अपने कान खुले रखते हो? हम शांति से बोल सकते हैं। क्या? अब तुम सुन सकते हो और हम शांति से बात कर सकते हैं। सही बात। मैं तो खेलेगा, मैं तो कह रहा था उसे खेलने मैं इतनी तेज जाता हूँ और मुझे घर जल्दी पहुंचना होता है। देखो तुम मेरी बात सुनो, मैं नहीं कुछ कह रहा है।